नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक बहुत ही काम की रेमेडी शेयर कर रही हूँ। इससे आपको खांसी, जुकाम और गले के दर्द में 100% आराम मिलेगा। आप अगर इसको दिन में 3 बार लेते हैं तो बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। इसको सिर्फ घर की सामग्री से बनेगी ये, और ये आजमाई हुई रेमेडी है दोस्तों। एकदम ही तुरंत आपको लाभ मिलता है इससे। जब आप पूरी तरह से स्वस्थ होते हैं और सिर्फ आपको खांसी, जुकाम वगैरह की या गले के दर्द की शिकायत होती है ना, तो ये 100% आराम दिलाती है आपको। इस तरीके से आप ले सकते हो। बनाने में इसको 1 मिनट का टाइम भी नहीं लगता है। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनाए। तो यहाँ पे मैंने गैस के ऊपर एक तवा रख लिया है दोस्तों, और अब देख लेते हैं वो सामग्री जिसके साथ हम इसको बनाकर तैयार करेंगे। तो मैं यहाँ पे 1 दिन के लिए आपको बनाकर बता रही हूँ। यहाँ पे मैंने 5 लौंग ली है और साथ में 5 काली मिर्ची ली है। दोनों को हम इस तरीके से तवे पे रख देंगे। गैस का फ्लेम ऑन करके एकदम धीमा रखेंगे, बिल्कुल धीमी आंच पर इसे हमें सेक कर लेना है। सेकने से जो काली मिर्च और लौंग है इसका पाउडर अच्छे से बन जाएगा। अब अगली चीज हमने यहाँ पे दोस्तों ले ली है अदरक। अब ये तीनों चीजें जो है आपके किचन में बिल्कुल आराम से आपको मिल जाती है और हमेशा रहती हैं। अदरक का छिलका निकाल लिया हमने बिल्कुल अच्छे से धोने के बाद में, और फिर हम इस तरीके से कट करके इनको भी तवे पे रख लेंगे। यहाँ पे अदरक जो है आपको कम से कम 2 से 3 इंच का जो स्लाइस है वो ले लेना है। एकदम थोड़ा सा लेंगे तो उसमें से रस नहीं निकलेगा। तो यहाँ पे आप कम से कम 2-3 इंच का टुकड़ा ले लें और उसके टुकड़े बनाकर इस तरीके से सेकें। लौंग को जो है आसान तरीका बता देती हूँ आपको सेकने का, बिल्कुल जल्दी सीख जाती है। नहीं तो ये तवे पे अच्छे से सीख नहीं पाती है, क्योंकि इसका जो फूल होता है उसके कारण ये तवे पे टिकती ही नहीं है अच्छे से, तो सीखेगी कहाँ से। तो इस तरीके से आप लौंग को सेक कर ले ले। काली मिर्ची जो है ये अच्छे से सीख जाएगी, और साथ में जो अदरक है ये भी बिल्कुल अच्छे से सीख जाती है। इनको हमें बिल्कुल धीमी आंच पर बिल्कुल 2 मिनट के लिए ही सेकना होता है, ज़्यादा टाइम के लिए नहीं सेकना होता है। जब अदरक आपको लगेगी एक साइड से थोड़ी सी गर्म हो गई है तो उसकी साइड पलट देंगे, और बस अब इसको हम गैस का फ्लेम जो है बंद कर देंगे। और एक कटोरी में हम काली मिर्ची और लौंग निकाल लेंगे अलग से, और एक में निकाल लेंगे यहाँ पे अदरक। दोनों को मिक्स नहीं करेंगे हम अभी, इनको हमें अलग अलग निकाल कर ले लेना है। तो सबसे पहले जब तक काली मिर्ची और लौंग ठंडी हो रही है तो यहाँ पे हम अदरक को कूट कर तैयार कर लेते हैं। इसका हमें रस चाहिए दोस्तों। इस तरीके से अगर आप अदरक को सेक कर इस्तेमाल करते हैं ना इस रेमेडी में, तो आपको बहुत ही जल्दी आराम मिलेगा। एकदम ही जैसे आपको खांसी आ रही है या गले में दर्द है, तो आप जैसे एक बार लेंगे ना इस सिरप को, तो एक बार में ही आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। आपको तुरंत जो है राहत महसूस होगी। तो मैंने यहाँ पे दोनों को अलग अलग से कूट लिया है। काली मिर्ची और लौंग जो है ठंडी होने के बाद अच्छे से कूट जाती है। अब एक चम्मच की सहायता से और अदरक को बिल्कुल अच्छे से दबाकर इसका हमें जो रस है ना वो निकाल लेना है इस तरीके से। तो आप देखेंगे यहाँ पे हमने कितनी बड़ी अदरक ली थी, और उसमें से यहाँ पे 1 से 1.5 चम्मच ही रस निकला है। तो इसको हम मिला लेते हैं इसी के अंदर। इतना जो रस है ना वो काफ़ी है आपकी 1 दिन की रेमेडी के लिए। और इसमें मिक्स करेंगे कम से कम 3 से 4 छोटे चम्मच शहद। यहाँ पे चम्मच छोटी है इसलिए मैं इतना डाल रही हूँ। अगर आप बड़ी चम्मच से डालेंगे तो 2 चम्मच काफ़ी हो जाएगा। और दोस्तों अगर आपको भी ऐसी कोई दिक्कत है तो पहले आप इस रेमेडी को अपनाएं, उसके बाद में आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि रेमेडी से आपको कितना लाभ हुआ। और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। और अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब ये रेमेडी जो है आपकी सुबह शाम के लिए बनकर तैयार हो गई है। आप इसे दिन में 2 से 3 बार 1-1 चम्मच ले सकते हैं। अगर आप इसको कम से कम 6 महीने के ऊपर के बच्चे को दे रहे हैं तो आप क्या करें, इसको उंगली की सहायता से बिल्कुल 2-3 उंगली भरकर ही चटाएं, ज़्यादा उसको ना दें। और बड़े हैं या फिर बुजुर्ग हैं तो आप 1 से 1.5 चम्मच एक बार में ले सकते हो। जैसे ही आप ये लेंगे ना दोस्तों तो आपको तुरंत आराम मिलेगा। आपको ज़्यादा कुछ भी झंझट करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ ये 1 मिनट में ही बनकर तैयार हो जाती है। और एक बार में आप क्या करें, 1 दिन के लिए ही बनाएं, इसको सुबह शाम ले सकते हो। और अगर आप चाहें तो लौंग और जो काली मिर्ची है उसको सेक कर उसका पाउडर बनाकर आप रख सकते हो। और अदरक को आप तुरंत भूनकर उसका रस निकालें और इस तरीके से तैयार करें तो आपको आसानी हो जाएगी।